सकते हो आज हमारे गांव के बंदे आज क्या कर रहे हैं सचिन? लेंटर पड़ रहा है और वहाँ पे लेंटर पड़ रहा है। लेंटर पड़ रहा है और जो बंदे लेबर लगी है उनके लिए खाना बनाने के लिए देसी तरीके से काम कर रहे हैं। इसी तरीके वो पलटोइयों से खाना बनाएंगे सचिन, देख सकते हो। देख सकते हैं हमारे कुछ बड़े भाई कैसे मेहनत कर रहे हैं। देख सकते हो आप, ये आपको दिखाएंगे कैसे ये मेहनत कर रहे हैं। ये देखो सारे इलाके में इनका नाम है सचिन फार्म। सब जगह ये अपना जिम्मेवारी निभाते हैं जैसे। और इनके साथ है जो ये बेल्डर के महान बंदे हैं, साइंटिस्ट हैं। हाँ।